नमस्कार। आज इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कैसे एक एक्यूप्रेशर पॉइंट के माध्यम से हम अपने पूरे शरीर की ऊर्जा यानी एनर्जी को बरकरार रख सकते हैं और फेफड़ों का ध्यान भी रख सकते हैं। और फेफड़ों से जो तकलीफें शुरू होती है, जैसे दमा यानी कि अस्थमा, जिसमें सांस का तकलीफ होती है, सांस लेने या छोड़ने में तकलीफ होती है इंसान को, या सर्दी, खांसी, जुकाम, सूखी कफ जो पिघलता ही नहीं है, या हमें कभी कभी उल्टियां भी आने लगती है, सीने में भारीपन होता है, वो सब तकलीफों को इस एक्यूप्रेशर पॉइंट के माध्यम से आज हम सीखेंगे दूर करना। तो एक्यूप्रेशर होता क्या है? एक्यूप्रेशर एक तरीका है जिसमें हमारे शरीर में विभिन्न ऊर्जा की जो बिंदुएं हैं उनके ऊपर दबाव या प्रेशर देके हम अपने शरीर की जो भी कमियां हैं उसको दूर करते हैं। तो आज इस पॉइंट जो सीखेंगे वो है कहाँ? वो हमारे गले के पास है। मैंने पहले से ही उसको बिंदी लगा के मार्क करके रखा है सहूलियत के लिए। तो कैसे समझेंगे ये पॉइंट कहाँ है? तो ये गले का हमारा जो हड्डी है, कॉलर बोन जिसको बोलते हैं, उसका ये नुकीले हिस्से के पास आप उंगली लाइए। इधर भी लाएंगे, हड्डी के साथ साथ चलिए और ये नुकीला हिस्सा जहां आया गले के सामने, वहां पर रुक जाइए। जैसे ही आपको नुकीला हिस्सा मिल गया, ठीक नुकीले हिस्से का नीचे यहाँ पर एक पॉइंट है, वैसे ही इस तरफ इस नुकीले हिस्से के नीचे ये पॉइंट है। ये जो दोनों हमें काले मैंने बिंदी लगाए हैं, ये दोनों पॉइंट को हमें दबाना है। एक्यूप्रेशर करने से पहले अपनी उंगलियों के सारे नाखून काट लीजिए। कोई भी उंगली के टिप के मदद से हमें एक्यूप्रेशर पॉइंट दबाना होता है, उसमें मीठी सी दर्द देके दबाव देना होता है। एक्यूप्रेशर करते समय सांसों का लेना और छोड़ना जरूर ध्यान रखें। तो चलिए सांसों के साथ ये पॉइंट में दबाव दें 10 बार। 1, 2, 3, ऐसे ही हम 10 बार दबाव देंगे। दबाव हमारी मीठी सी होनी चाहिए, यानी कि सहनीय होनी चाहिए। आप खुद पे ऊपर दे रहे हैं तो दबाव मीठी सी दें, सहनीय दें, या दूसरों को दे रहे हैं दबाव तो उनका भी सहनीयता पूछ के ही दबाव दें। तो सांसों के साथ जिनको भी आप कर रहे हैं उनको भी आप बोलेंगे कि सांस लेंगे और सांस छोड़ेंगे, तब आप ये पॉइंट उनको कर सकते हैं। ये पॉइंट हम दिन में 3 बार करेंगे, सुबह, दोपहर और शाम। हर समय जब करेंगे, खाने का ये आधा घंटा पहले कीजिएगा या खाने के आधा घंटे के बाद कीजिएगा। इसका चमत्कारी प्रभाव होते हैं, बहुत सारी आपके अंदर परिवर्तन दिखेंगी। तो मैं आशा करती हूँ आप जो भी आपके अंदर अच्छे परिवर्तन दिख रहे हैं वो हमें लिखना या बताना नहीं भूलिएगा। तो अगली वीडियो में और एक टिप्स के साथ प्रस्तुत होंगी। नमस्कार।